नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर हमारी क्लासिकल एक्यूप्रेशर की ट्रेनिंग सीरीज में, जिसमें हमने पिछली वीडियोस में आपको लंग्स के हाइपर और हाइपो कंडीशन को बताया, उनके हिसाब से रोगों को अलग अलग डिवाइड करके बताया। ठीक है, आज की वीडियो में हम अपने आप को शुरुआत करेंगे लंग्स के मेरिडियन से, जिसमें हमारे 11 पॉइंट्स होते हैं हमारे लंग्स मेरिडियन में। ठीक है, पॉइंट्स टोटल होते हैं इनके 11। ठीक है, और इसका जो मेन जो पॉइंट होता है लंग्स का, हॉररी बिंदु उसको बोलते हैं, हॉररी पॉइंट बोलते हैं, वो होता है हमारा LU8। ठीक है, तो अब इसमें हमारा जो आज का जो टॉपिक है वो हमारा है LU1। ठीक है, तो इसमें हम आज LU1 पे बात करने वाले हैं। ठीक है, तो पहले इसकी लोकेशन की बात करते हैं। तो मैं एक डायग्राम बना के आपको बताता हूँ LU1 कहाँ पे होता है। जैसे ये मैं आपको लोकेशन बना रहा हूँ, ये शोल्डर की इस तरह से, ये बाजू है हमारी। ठीक है, ये हमारी बॉडी है ऐसे। अभी लेफ्ट और राइट दोनों तरफ सेम होगी। ठीक है, ये हमारा शोल्डर हो गया ऐसे। तो ये हमारा लगा लो जो हमारी रिब्स होती हैं, ये तो फर्स्ट और सेकंड दोनों के बीच में ये पॉइंट होता है हमारा, इस जगह पे ये LU1। ठीक है, ये LU1 पॉइंट होता है। अब इसमें क्या होता है हमारा, ये हमारी कॉलर बोन से नीचे होता है। ठीक है, कॉलर बोन जो होती है हमारी, क्लेविकल बोन जो होती है उससे नीचे होता है, फर्स्ट और सेकंड रिब के बीच में होता है। ठीक है, यहाँ से फिर हम ऊपर चलेंगे तो यहाँ पे लगभग इस जगह के आसपास में ये LU2 पॉइंट होता है। थोड़ा बनाने में यहाँ पे अलग हो सकता है, लेकिन यहाँ LU1 जो पॉइंट है ये फर्स्ट और सेकंड रिब के बीच में होता है। ठीक है, ये कंडीशन इसकी होगी। लोकेशन चार्ट्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे वीडियो के, पूरा टोटली जो 361 जो पॉइंट्स हमने बताए हैं, 3 उसके चार्ट्स होंगे, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वो आप डाउनलोड कर लेंगे डिस्क्रिप्शन से। ठीक है, इसकी लोकेशन होगी। ठीक है, अब बात करते हैं LU1 जो ये पॉइंट है ये किन किन रोगों को ठीक करता है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं, अगर किसी के चेहरे या हाथ पैरों में सूजन हो, अगर किसी के चेहरे या हाथ पैरों में सूजन हो तो इस बिंदु द्वारा उपचार करें। ठीक है, इस बिंदु द्वारा उपचार करें। ठीक है, उपचार करें। ठीक है, ये हो गया हमारा फर्स्ट। ठीक है, सेकंड पे बात करते हैं, अगर किसी को खाना अच्छा ना लगे या खाने की गंध अच्छी नहीं लगे, कई बार लोग कहते हैं कि मुझे इसकी महक अच्छी नहीं लग रही या खाया नहीं जा रहा, मेरे से मन नहीं कर रहा, उसमें भी ये पॉइंट काम करेगा। अगर किसी को खाना अच्छा ना लगे या उसकी गंध अच्छी ना लगे, खाने की गंध जो महक जो होती है, गंध अच्छी ना लगे तो इस बिंदु को उपचार करना है। ठीक है, अब तीसरा नंबर पॉइंट है कि अगर किसी को टीबी की प्रॉब्लम हो, ठीक है, दमा, अस्थमा, निमोनिया, ठीक है, निमोनिया हो, और ये कफ को भी निकालता है। ठीक है, कफ को भी निकालता है। ठीक है, और एक चीज और बता दूं, इस बिंदु को ये नोट कर लेना साथ में, इस बिंदु को तो अलार्म पॉइंट भी बोला जाता है। अलार्म आप समझते होंगे, अलार्म क्या होता है, अलार्म बिंदु भी कहा जाता है, अलार्म पॉइंट भी कहा जाता है। ठीक है, तो अगर आपको देखना है लंग्स की क्या कंडीशन है तो आप इसको टच भी कर सकते हैं, तो आपको पता लग जाएगा। अगर इसमें पेन मिलेगा आपको तो इसका मतलब लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम है या शुरू होने वाली है। ठीक है, भी कहा जाता है। ठीक है, ये इसका अलार्म पॉइंट है। कभी इसमें पेन आ जाए अचानक से तो समझ लो लंग्स से रिलेटेड, सर्कुलेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है। ठीक है, अब ये जो चीजें बताई है इनको बिल्कुल सिंपल वे में समझेंगे। भाई सबसे पहले चेहरा और हाथ पैर आगे, अगर स्वेलिंग की प्रॉब्लम है तो ये LU1 पॉइंट काम करेगा। ठीक है, दूसरा खाने से रिलेटेड। ठीक है, अगर किसी को खाने का मन नहीं कर रहा है या गंध अच्छी नहीं लग रही खाने की तो ये प्रॉब्लम है। ठीक है, और तीसरा है
टीबी, दमा, अस्थमा, न्यूमोनिया, कफ को निकालता है। अब ये सभी को पता है कि ये जो प्रॉब्लम है टीबी, न्यूमोनिया, दमा, अस्थमा की, ये सारी लंग्स से होती है। सिंपल है। दूसरा, खाना अच्छा न लगे, गंदा अच्छी ना लगे। तीसरा, स्वेलिंग से रिलेटेड है तो भी हमारा लंग्स वन से ट्रीटमेंट करेगा। बहुत आसान है, इसको आप नोट भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, बहुत काम का है। अब इस वीडियो में हमने LU1 के बारे में बताया, अगली वीडियो में हम LU2 के बारे में बात करेंगे। इन चीजों को बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि हमारे लगभग, जैसे हमने देखा है, तुरंत अंदाजा किया है कि लगभग हमारी इसमें 400 के अराउंड में हमारी टोटल वीडियोज बनेगी। और 400 का मतलब है कि हमारा 1 साल से ज्यादा इसमें सीरीज में लग जाएगा आराम से। और अभी तो हमारी लगभग 13 या 14 यानी 13, 14 या 15 शायद वीडियो अभी बनी हुई है, कंप्लीट है, ज्यादा नहीं बनी है। तो ये बहुत लंबा चलेगा। अगर आप लोग वाकई में सीखना चाहते हैं तो आप इन चीजों को फर्स्ट से और लास्ट तक देखेंगे तो आपको इतना ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसकी हिस्ट्री क्या है, हर चीज का पूरा हमने बताया। मेरिडियन क्या है, टोनिफिकेशन, सिडेशन क्या है, किस पॉइंट का क्या महत्व है, मतलब बारीकी से अगर आप सीखना चाहते हैं, आपके अंदर लगन है सीखने की, तो आप पहले से और लास्ट तक की वीडियो देखेंगे तो फायदा होगा। कोई अगर ये सोचता है कि जी हम बीच में से देख लेंगे, समझ में नहीं आएगा, क्योंकि कंसेप्ट को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। बेसिक सीखोगे जब भी उसकी आप थ्योरी को क्लियर कर पाओगे, उसको समझ पाओगे, तभी उस पर अच्छा वर्क कर पाओगे। आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी होगा हर चीज को समझने का। ये तो आज हमारा शुरू हुआ है मेन ट्रीटमेंट करने का। उससे पहले तो सारा हमने प्रॉपर एक्यूप्रेशर के बारे में बताया, इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बताया, मैग्नेट के बारे में, जिम्मी, मोक्सा, हर चीज के बारे में बताया। ठीक है, तो ये आप लोग नोट कर लीजिए। अगली वीडियो में LU2 के बारे में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।